أجل جميل وضرني والمكذبين عليهم أجمل قليل إنا لدينا أنقال إنا أرسلنا إليكم رسلا شاهدا كما أرسلنا فرعون الرسول كان وده مفعولا إن هذه تذكرة فمن يتخذ الله سبيلا إنا ربك يعلم أنك تقوم أدنى سبيل من يسفى وصولة طائفة من الذين معك والله يا الله सारी उसके पेट में की दवा तेजी से खींचो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल मुज़म्मिल قم الليل إلا قليلا سفعه عبن قصم قليلا أعوذ بالله يرتل القرآن ترتلا إنا سنلقي القول ثقيلا إنا ناشئة الليل هي أشد وطئا فانقلا إنا لقي النهار صباحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا يغفر وكيلا Yeah.
उसके अंदर तेजी से आग लगा के उस सारी दवा बाहर निकाल के फेंको और तेजी के साथ में नाक में खांदों पे पीठ पे लगाओ उसके अंदर तेजी से आग लगाओ उस पकड़ के झगड़ा उसको और तेज से रोजे नहीं रखते तू हाँ नमाज में भी ऐसे हमले रोजों के हालों में भी ऐसे हमले करा रही कम वक्त आग लगाओ उसके अंदर और तेज से उसको मार मार के चिंजा करो भाई और लाओ जंजीर उसको कस के बन के डालो उसके उल्टे में और जुलाब में सारी दवा बाहर निकाल के फेंको तेजी के साथ में खींचो उसकी और तेज से दवा बाहर खींचो उसके खींचो उसकी दवा को तेज के साथ में बाहर खींचो उसके दवा को और तेज से बाहर खींचो रमजान में लोगों को रोजे नहीं रखते रहो नारा का मारो उनको खूब तेजी के साथ में वहां देखो कारो कारो बता रहे तो कोई क्या लेके भागने की पन्नी खींचो और तेज से उसको मार के बाहर निकालो उसके पेट में से आग लगा के अंदर से तेज के साथ में बाहर खेलो तेज से बाहर खींचो उसको तेजी से आग लगा के उसके पेट में से बाहर खींचो तेजी के साथ में और उसको रोजे नहीं रखने दे रहे नमाज नहीं पढ़ने दे रहे रमजान में मार मार के बाहर निकालो उस सारी दवा को तेजी के साथ में मारो कम वक्तों के नाला को اللهم فاتح السماوات والارض عليم الغيب والشهادة انت الرحمن الرحيم اللهم اني احد اليك في هذه الحياه الدنيا اشهد ان لا اله الا انت وحدك لا شريك لك اشهد ان محمدا عبدك ورسولك فعلى هذا اني الله نفسي فعينك تكني الا نفسي تقربني الى الشرط تقربني الى الشرط والمخير واني لا ادعو الله برحمتك فاجعلني انك احد توفيه إنك أحد طفل يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد وصلى الله
خلقه محمد واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. चलाओ उसके अंदर तेज से आग लगा के मार मार के उसके अंदर की सारी दवा बाहर खींचो. आग लगाओ उसके पेट में तेजी के साथ में. अरे पीछे से ढकलो ना जी आगे उसको. रन रन कमबख्त लाओ पेट में आग लगा के उसके बाहर खींचो तेजी से. से आग लगा के जाओ तोड़ते से. झगड़ो उसके पेड़ में झगड़ के बाहर की तो तेजी से दौड़ते से झगड़ के बाहर. सारी दवा को मार मार के बाहर निकालो. जितनी बलाओं को खींच खींच के बुला रही थी वो उसको नमाज नहीं पढ़ने दे रहे, उसको रोजा नहीं रखने दे रहे, उसको नमाज में रमजान में परेशान कर रहे हो. सारे बलाओं को मारो नाला चकड़ चकड़ के तेजी के साथ में. मारते रहो उसके अंदर आग लगाओ. बिस्मिल्लाह रहमान रहीम. إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد طعاما ولن نشرك ربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولدا وأن تعالى يخلص بهم على الله شفاته وأن الله أن رزق الذي سوى الجن على الله خزيبا وأنه كان رجال من الجن يعوذون برجال من الجن فأضلهم رحبا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبصر أحدا وأن لمسنا السماء فوجدناها وأن لمسنا السماء فوجدناها مجدرة شديدا مشدوبا وأن كنا نقص من حمى خد للسميع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا وأنا لا ندري يا شيخ رد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا أم أراد بهم ربهم رشدا وأن منا صرتنا منا دون ذلكم طرائق داعدا وأن ظننا أن لن نجد الله في الأرض ولن نزحرب وأن ظننا السامين لودا منا بهم فمن من رب فالحب فما الرحم وأن من المسلمون ومن القاسطون فمن أظلم فأولا تطحهم رشدا وأما القاسطون فكنز المحتب والله استقام على التاريخ فلا يستطيع من قد تخنق ومن يورز أنزك ربه يسلقه أضعبا سعدا وأن المسجد الله فلد من الله أحد أحد من المخام عبد الله يدكار يكون عليه به بعد قل إنما أدعو ربي ولو شهدت بهذا قل إلى أمر لكم دار من الرشد قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أدعو من دون الله أحد قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أدعو من دون الله أحد إلا بلغا من الله ورسالاتي ومن يسل الله رسوله فإن لهم نار جهنم خالدين فيها أبدا حتى إذا أخرجوا أنفسهم من النار فرسلوا خلوا الداعدة قل إن أدري
يقرض معك ولم يجد الله ربي أحدا عالم الغيب فلا يقرض غيب أحد إلا من يقرض من رسول إلا من يقرض من رسول فإنه يصل من بيده يديه من خلفه رصدا ليعلم قد أبلغ رسالات رب وحاق بولد وفق لشيء ما دعد दिलाओ उसके अंदर से और मार मार के तेज एक साथ में सब बाहर निकाल के फेंको। दिलाओ उसके अंदर और तेज से आग लगाओ। कौन दे रहा हो दरवाजों पे झगड़ो उसको और तेज़ मार मार के सारी दवा बाहर निकाल दो उसकी। खींचो उसके अंदर से और तेज़ से खींचो मारो उसको बाहर। हाँ खींचो और तेज़ से हाँ मारो उसको और तेज़ से मार के निकालो पूरा बाहर। और तेज से निकालो मार मार के उसके अंदर से लगाओ अंदर से आग उसके अंदर तेज से उसको चैन से मत बैठन दो अंदर आग लगाओ उन्हें रमजान में रोजों में अंदर बैठ के सतारे वो नालायक उनको तेज से मार मार के बाहर निकालो। जरी दवा अंदर बाकी नहीं रहना आग लगाओ उसके अंदर तेज से मारो उसको तेज से मार मार के लो पूरा बाहर। हाँ खींचो और तेज से खींचो उसकी सारी दवा बाहर। कोने तो उधर बुला के बिठाना कोने में कहाँ गए उन्हों क्या कर रहे हैं बैठो बोलना। चकड़ो और तेज एक साथ में मार मार के सब बाहर फेंको उसके अंदर जरा भी तिल बराबर बाकी नहीं रहना सारी दवा बाहर निकाल दो वो। اللهم فاطر السماوات والله الظالم الغب الشيطان أنت الرحمن الرحيم اللهم إني أحاد إليك في هذه الحياة الدنيا أشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك أشهد أن محمدا عبدك ورسولك فلا تكلني إلا نفسي فعينك تكلني إلا نفسي تخربني لا شر تخربني لا شر طب الخير وإني لا أدق الله برحمتك فاجعلني عندك أحدا توفي عندك أحدا توفي إلا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد صلى الله تعالى على خير خلقه محمد ولصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. लगाओ उसके पेट में से आग लगा के तेजी से खींचो सारी दवा बाहर जलाओ उसको और तेज से जलाओ उसको तेजी से जलाओ उसको तेजी से और निकाल बाहर पूरी दवा वो पूरी दवा बाहर।
जलाओ उसके अंदर से आग लगा दो पूरी तेज के साथ में। निकालो जलाओ उसको पेड़ में रखी दो बाहर जला के तेज के साथ में। जलाओ उसको और तेज से। जकड़ो इसको और तेज से। जलाओ उसको अंदर से मार के लो बाहर की तेज के साथ में। सारी दवा बाहर की जो जरी अंदर बाकी न वो चल बाहर तेज के साथ लगाओ उसके अंदर आग लगा दो। अंदर आग लगा के खींचो तेज से। खींचो बाहर तेज से। जलाओ उसको और तेज साथ में। इस तरह उसके अंदर से सारी दवा खींच लो जरी बाकी नहीं रहना अंदर। मारो उसको अंदर से आग लगा के और तेज से। निकालो उसके अंदर से तेज से आग लगा के निकालो उसको। मार के नाला को बाहर आग लगाओ उसके अंदर। उसको तेज से निकाल बाहर। निकाल पूरा निकाल जल्दी। जलाओ उसको और तेज से। चल निकाल बाहर पूरी दवा पूरी दवा बाहर। जलाओ जलाओ उसको तेज से। अजी जलाओ उसको कम बहुत वो अम्मी पानी पिलाओ उसको। झगड़ा उसको तेज से और जलाओ जला के खींचो और पिलाओ पानी। पिलाओ बैठ करके निकलाओ। अरे तो पिलाओ ना जी पानी। स्कूल हुआ क्या नहीं? दिमाग चल रहा क्या नहीं? निगले तक हटाना नहीं मुंह से गिलास। घट करके कैसे निकला रहा था मैं उसे निकला ने कहा निकल में कम बहुत पूरा चलो। हाँ धो कि दो उसके अंदर पूरी धो के सारी दवा बाहर नाला आपकी। और लो पानी।
चलाओ उसके पेट में सारी आग लगा दो अंदर, सभी दवा को बाकी मदन को मार मार के बाहर निकालो वो पुतले, जरा सही तरीके से शूटिंग ले वो, पकड़ो उसको उठते से मार मार के खींचो बाहर। जलाओ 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 उसके पेट में आग लगा दो। पानी की बॉटल खत्म हो गई, लेके आओ दुकान से और एक लाओ पानी की बॉटल। जाओ मारो मारो उसके पेट में आग लगाते रहो। सारी दवा बाहर खींचो तेजी के साथ में मार मार के, जरी अंदर बाकी नहीं ना वो। और तेजी से मारो उसके अंदर आग लगाओ तेजी के साथ में, खींचो बाहर तेजी से और तेजी से, झकड़ के उसके पेट में से आग लगाओ, झकड़ो अंदर से तेजी के साथ में और तेजी से खींचो। जलाओ उसके पेट में से आग लगाते रहो, सारी दवा खींचते रहो वो, जरी भी अंदर बाकी न हो। चलाओ उसके अंदर और तेज से आग लगाओ। आधा करो गिलास को, निगलेगा उतना पिलाना ना पानी, इतना पिए जाता क्या? निकल कम बखत वो सीधे से आग लगाओ उसके पेट में, अब तेजी के साथ में खिंचाओ पूरी दवा बाहर। खिंचाओ उसको और तेज से, खींचो अंदर से तेजी के साथ में, खींचो उसके पेट में से और तेज से, और तेजी से खींचो उसके अंदर से। खींचो सारी दवा बाहर खींच लो वो, और पिलाओ पानी दम करा के।
जलाओ जलाओ, अब उसके पेट में से आग लगा के बाहर खींचो, जरी अंदर बाकी ना हो। बहुत रमजान में परेशान कर रहे थे, नालायक है, मारो उनको अंदर से आग लगाओ और मारो उसको। जकड़ लो उसके पेट में से बची कुची दवा को, जुलाबो के साथ में बाहर निकाल के फेंको, घर पे जाने के बाद जुलाबो और उल्टिया लगा कर मारते रहो, सारे तंत्र मंत्र क्रिया को खत्म कराओ मार के। अरे कौन कर रहा क्या कर रहा उसको उसके तरफ डालो पलटा के तेजी के साथ में, उसके तबीयत में फौरी सुधार लाओ और ये सब खत्म कराओ, बची कुची सारी दवा भी निकाल दो। पकड़ो मार दे उसको, पानी को बंद कर दो। बात मत करो जी, पेशेंट को बात कर रहे क्या तुम, शैतान को बात कर रहे? कैमरा वाले इधर मेरे तरफ, इलाज वाली जो रटे जादूगर या इलाज वाली जो भी एक्स वाई जेड, तो वो क्या करते हैं जादूगरों के नादों को और ये सब ऐसे चक्करों में नहीं पड़ना। और तुम्हारे अगर कोई जादू टोना करने का डाला करा भी तो अल्लाह वालों के पास बुजुर्ग आने दिन के पास जाओ, हट जाएगा, हटा देंगे जो भी अल्लाह तुमको फैज देगा। एक बात याद रखना, जादूगर जो रहते हैं वो तुम्हारी जिंदगी तबाह बर्बाद कर देते, उल्टा टिल्टा कुछ आता नहीं कर नहीं, कुछ समझता नहीं, क्योंकि फैज अल्लाह ने बुजुर्ग आने दिन के हाथ में और वली अल्लाहों के हाथ में फैज रखा अल्लाह ने, क्योंकि अल्लाह खुद जमीन पे आके फैज नहीं देता, अल्लाह अपने चुनिंदा बंदों के हाथ से फैज पहुंचाता। और जो शैतान के साथियां रहते, जो बुत परस्तियां करने वाले इबलीस के साथियां, तो वो लोगों के हाथ से कैसा फैज पहुंचेगा अल्लाह दुनिया को? वो थोड़ी फैज, वो जहमत देने वाले लोग है, दुनिया को तकलीफ देने वाले लोग है, इंसान की जिंदगी भी जाके खसारे में डालने वाले लोग हैं, वो किसी को फैज नहीं पहुंचा सकते। फैज पहुंचाने वाली जात अल्लाह की है और अल्लाह खुद जमीन पर आके फैज नहीं पहुंचाता, उसके चुनिंदा बंदों के हाथ से फैज पहुंचाने लगा था। और कुरान के अंदर फरमा भी दिया कि अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। हकीकतन मायनों में कोई अल्लाह की इबादत करता है तो वह अल्लाह का वली, और हकीकतन मायनों में कोई अल्लाह से डरता तो वह अल्लाह का वली। अल्लाह ने फरमा दिया भाई तुम ऐसे एक दूसरे पर जादू टोने करेंगे, ये हरकत है, ये बहुत बेबुनियाद और गलत बात है। और हर इलाज वाला जो भी इलाज ना करते, छोटे मोटे डुप्लीकेट जादूगर जो बन के बैठा दे लोगों की जिंदगियां जो बर्बाद कर दे रहे, तो दवा किसी को खिलाए वाली है ये बातें मैं भी पहले नहीं मानता था, मगर अल्लाह राज खोलते खोलते राज खोलता कि किसी को दवा खिलाए वाली है। मैं बोलता था कितना बेवकूफ इंसान है, रात का खाया वाला सुबह तक उसके पेट में नहीं रहता, फिर दवा 12 साल की 5 साल की 4 साल की उसके पेट में कैसा रहेंगी? तो वो बाद में मेरे को वो भी राज पता चलेगा कि वाकई में दवा रहती है, देखो ऐसा टक्के बढ़िया रहती कहाँ रहती, प्रैक्टिकली बताया मैंने पूरी दुनिया को। और सबसे बड़ी बात मैंने एक चीज ये बताया कि जादूगर या दुनिया के कोई भी इलाज वाले के पास तुम जाओ, उन्हें दुआ का पानी पिला के दवा नहीं निकालता, उन्हें तुम्हारे उसके पास की कोई दवा खिलाता, उसके बाद वोमिटिंग होती है, फिर बोलता देखो वोमिटिंग हुई, देखो जुलाब हुई, उसको तो फिर दवा खिलाया, इसका मतलब वोमिटिंग की दवा खिलाऊंगा, उल्टी की दवा खिलाऊंगा, इसका मतलब जुलाब की दवा खिलाऊंगा, वो खिला के जुलाब लगा के बोल दे रहा होगा, खुद ब खुद जुलाब लगना, खुद ब खुद दवा निकलना, खुद ब खुद उल्टी होना, तो उसको बोलते कि अल्लाह के कलाम की ताकत से खुद ब खुद निकलना। अब यहाँ पर बिस्लरी की बाटल उमोच लाए, वो बिस्लरी की बाटल, वो हाथ में गिलास पानी का, मैं सिर्फ पानी पे जैसा दम करके दिया तो वो पानी पिलाते वो उल्टिया होना चालू, जैसा पानी पिला के अंदर से पूरा धोके निकल रहा उल्टी वोमिटिंग हो रही। जबकि बिस्लरी का पानी कब पिलाते, जब वोमिटिंग बंद कराना रहता किसी की, तो उसको बिस्लरी का पानी पिलाते, इलेक्ट्रॉली जो भी पाउडर है, जो भी एनर्जेल जो भी रहते, ये सबसे चीज़ है फिल्टर, बिस्लरी के पानी पिलाते ताकि वोमिटिंग बंद होना। और ये खुदा की कुदरत है, ये मौजदा है, ये अल्लाह के कलाम इलाही का, कि मैं कुरान जैसा भी जो भी आयात है पढ़ के पानी पे दम करा, वो पानी पिलाते वो पानी से जब वोमिटिंग बंद होना छोड़ के उल्टा अंदर से सब धोके बाहर आ रहा, जबकि पानी तो ऊंच लाया वाला दुकान से बिस्लरी का सब उनका थे, और तुम्हारे सामने लाइव में प्रैक्टिकल में मैं सिर्फ दम करके दे रहा हूँ पानी के ऊपर अल्लाह के कलाम की ताकत, तो उधर उल्टियाँ हो रही, वोमिटिंग हो रही, मैं जैसा पढ़ना चालू करा तो वो वोमिटिंग हो रही, उल्टियाँ हो रही। इसका मतलब ये है
कि तुम भी अपनी जबान में एक तासीर पैदा करो जिक्र अस्कार करके। बोलते ना हूँ मैं जबान चाहिए परवरदिगार की, हम क्या करें बयां उठाना उसका, अल्लाह जानता है मोहम्मद का मर्तबा उसमें। तो वैसे तुम अल्लाह वाली जबान बनाओ अपनी जबान को, तुम अगर अल्लाह वाली जबान बनेंगे तो तुम्हारे जबान में तासीर रहेगा, तो ये सब चीज़ें से हटेंगे कटेंगे और पलटेंगे, तुम ऐसे बेबुनियाद गलत और गीबतें करेंगे एक दूसरों के खिलाफ में, गालियाँ देंगे, तुम्हारी जबान उठ रही तो गालियाँ देने को उठ रही, तुम्हारी जबान उठ रही तो चुगलखोरी के वास्ते उठ रही, तुम्हारी जबान उठ रही तो दगलबाजी के वास्ते उठ रही, तुम्हारी जबान उठ रही तो झूठी गवाही देने के वास्ते उठ रही, तो फिर ये ऐसे लोगों के जबान में कहाँ से तासीर रहेगा। तुम्हारी जबान उठ रही तो गाने गाने के वास्ते उठ रही, कुरान पढ़ने में उठ रही, जो अल्लाह के राह में जबान उठती और जो अल्लाह के इल्लल्लाह और जिक्र में खो गए वाले रहते, तो फिर उनके जबान का वो आलम रहता कि जो निकल गया जबान से वो पत्थर की लकीर रहती पिट लहर में। क्योंकि अल्लाह खुद फरमाता ना, कर मेरी इतनी इबादत कि मैं तेरी जबान बन जाऊँ, तेरा हाथ बन जाऊँ, तेरा पैर बन जाऊँ। तो इसका मतलब ये नहीं है, इसका मतलब ये है कि तेरा पैर बन जाऊँ तो जिस बंजर जमीन पे पैर रख देगा वहां मैं अनाज उगा दूंगा। अल्लाह फरमाता है हजारों साल तक अनाज नहीं उग सकता, वो जमीन पे पैर रख दे वहां हरियाली फोड़ने लगा दूंगा अगर मेरी इबादत नहीं करा तो। तेरा हाथ बन जाऊँ तो जिसके सर पे से हाथ फेर देगा तो उसकी सारी बलाएं मुसीबतें मैं टाल दूंगा। क्योंकि अल्लाह फरमाता तू नहीं हूँ मैं, तेरा हाथ बन के फेर जा रहा हूँ उसके सर पे से। तेरी जबान बन जाऊं तो इसका मतलब ये है कि तेरे जबान से जो निकलगा वो पत्थर की लकीर है। तो ये सब ऐसी जबानों में ताज़ीर पैदा करो, ये तुम्हारे बाप दादाओं ने बुजुर्गान ने दीनों ने उनके तारीखें पढ़ो, हिस्ट्री पढ़ो, किताबें पढ़ो, सवान हयात पढ़ो, तो तुमको फिर पता चलेगा कि वाकई में ये लोगों ने और बुजुर्गान ने दीन ने क्या क्या मौजज़ात अल्लाह ने उनके हाथों से उनके जबानों से नहीं बताया। बोलकर हर वो आलम बताया वाला अल्लाह ने, हर वो चीज़ वो हर वो मौजज़ात उनके हाथों से वो कराया वाले, क्योंकि वो लोग थे भी तो उतने नेक, वो लोगों ने करे भी थे उतनी इबादत कि जिसकी हद नहीं, रात नहीं देखे दिन नहीं देखे, इबादत के गर्ज से इबादत में मगन, मैं तुझ में राज ना तू मुझ में राज ना बोल के फना हो गए हूँ। और तुम लोग तो टी वी पिक्चरा गाने एक दूसरे पे जादू टोने ये करने से किसी को कुछ नहीं मिलने वाला, किसी को कुछ फायदा नहीं है, कुछ बोलने नहीं। तुमको यकीनन खबर के अंदर भी भरना पड़ेगा, दुनिया में भी भरना पड़ेगा, आखिरत भी बर्बाद होंगी, दुनिया भी बर्बाद होंगी। तो इसलिए बेहतर है इबादत के रस्सी को मजबूती से थामो। तुम अगर इबादत के रस्सी को मजबूती से थाम लेंगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाए कि मैं दुनिया से तो जा रहा हूँ लेकिन मैं दो चीजें तुम्हारे बीच में छोड़कर जा रहा हूँ, वो रस्सियों को मजबूती से थाम लो, दोनों में से जो भी रस्सी मिल गई। एक रस्सी है मेरे अहले बैत, मेरी आल आले रसूल औलाद अली, उनका दामन जहां मिला वहां पकड़ लो और थाम लो, और नहीं तो कुरान और हदीस का दामन थाम लो। दोनों में से जो तुमको मिलगा, चाहे कुरान व हदीस का दामन मिले दो, चाहे आले रसूल औलाद अली का दामन मिलने दो, वो थाम लो मजबूती के साथ में, फिर तुम्हारे दुनिया में कोई भयका नहीं सकेगा, तुम्हारी दुनिया आखिरत दोनों बन जाएगी। तो पढ़ो ना हदीसे, पढ़ो किताबें, तुमको फिर मालूम हुआ, खुद पढ़ो, किसी मौलाना का किसी का बयान सुनो मत। तुम्हारा चोर मौलाना चोटा आधी हदीस सुना रहूंगा तुम्हारा, तो पूरी नहीं सुना रहूंगा, गुमराही की तरफ ढकल रहूंगा तुमको। तो इल्म एक खजाना है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खाली वक्त इल्म जो है तो किताबों से दोस्ताना करो खाली वक्त में, तो तुमको सही सब बातें सही पता चलेगी। मैंने खुद ऐसे बहुत से जगह और बहुत सारे मस्जिदों के अंदर जो अहले हदीस ऐसे बोलते ना उनके मस्जिदों में जाके मैंने हदीस पढ़ा, तो आधी आधी हदीस से लगाए वाली सिर्फ दीवारों पे आधी हदीस, तो मैं बोला आगे की आधी कहाँ है, तो बोले नहीं बोले वो यूं यूं गोल घुमा दे रहे हो लोग। तो इसलिए खुद पढ़ो, खुद तुम जब खुद पढ़ेंगे तो तुमको पता चलेगा कि हाँ किताब तुमसे कभी झूठ नहीं बोलेंगी और किताब तुमको कभी आधा इल्म नहीं देंगी पूरा इल्म देंगी। कि मोबाइल आ टिकटॉक करा ये मौलाना ये फंसी मौलाना ये सब तुमको आधा इल्म देंगे आधा, कि तुमको जो बताना चाहेंगे सिर्फ वही बता सकते, जो नहीं बताना है वो छुपा के रख देंगे उन्होंने, और किताब तुमको जो बताना है वो बता के ही रहेंगे, जो तुम देखना चाहते हो देख के ही रहेंगे। इसलिए किताबों से दोस्ताना करो खाली वक्त में, किताब किताब किताबें लाओ पढ़ो तो इल्म तुम्हारा बढ़ेगा। उन्हें जितना डाउनलोड करेगा गूगल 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 बोलते तुम लोग, गूगल क्या है ये गूगल, गूगल पे हर चीज की मालूमात है क्या, नहीं है। गूगल सिर्फ वही बताता, मैंने उस पर रिसर्च करा गूगल के ऊपर कि गूगल है क्या, क्या वाकई में गूगल हर चीज बताता, क्यों नहीं बता रहा गूगल ये बच्ची का नाम वो उसका नाम ये बटेरे गौस खान का नाम फलाने का नाम, क्यों नहीं बता रहा गूगल, क्योंकि गूगल सिर्फ वही बताता जो उसके अंदर अपलोड कराया जाता, जो उसके अंदर जो भी वेबसाइट बना के या जो भी एक्सवाइजेड उसको इन्फॉर्मेशन नेट की मिलती वो लाके बताता उन्हें, तो उस पर झूठी भी इन्फॉर्मेशन डाल सकते, जितनी डालना है लोगों झूठी तो झूठी बताता। इसलिए वो सब चीजों पर मत भरोसा करो, भरोसा करो हदीस कुरान किताब, और सही तरीके से खुद पढ़ो, बार बार देखो, किताबें लेके पढ़ो तो तुम्हारा कोई इल्म मिलेगा और तुम्हारा कोई गुमराह नहीं कर सकेंगे। ये सब बातें खैर अल्लाह कहने सुनने से ज्यादा सब अमल करने की तौफीक दे। और जो लोग बोलते ना जो मेरे पास में आते तो हमारे फला फला मौलाना के पास गए थे उन्होंने हमको दवा पिलाए और तो हमारे बाद में उल्टियां हुई दवा निकली, तो वो गलत रहता तरीका।
उसको भी चालबाजी करा उसने, उसके अंदर उसकी कोई चालबाजी थी, इसका मतलब वो तुमको फांसी की बदमाश है, डुबा देगा, बर्बाद कर देगा, तुम्हारे सारे पैसे खा जाएगा, कुछ मतलब नहीं, टाइम वेस्ट, पैसा वेस्ट, सब वेस्ट कर देगा। खिलाने के बाद में वो हम खिलाए वाली दवा है, वो मौलाना ने दवा दी, हमने खाए, उल्टिया हो गए, दवा निकल गई, फला फला मौलाना ने हमको कुछ पीने को दिया, हमने पिए, उसके बाद उल्टिया, अरे बेवकूफो, अकल के अंदर समझो और सुधरो, इसको बोलते चमत्कार, इसको बोलते मौजजा, इसको बोलते कुदरत खुदा की, कि देखो कलाम इलाही की किसी ताकत है। उन्होंने दुकान से पानी की बॉटल लाए, पड़ के मैंने पानी पे दम करा, उन्होंने पानी पिलाए, क्या निकला देखो, कितना निकला, उठाओ जी उसको पकड़ के ऊपर, और मुंह को बंद के बड़ो, कैमरा चालू है, कितना निकला, ऐसा रहता, इसको बोलते खुदा की कुदरत, इसको बोलते मौजजा, कलाम इलाही का, और अल्लाह सबको नहीं देता ये मौजजा, और सबके बस की बात नहीं रहती है सब करना, बहुत सारे राज है, जो फिर जान गया राज को, फिर वो तो सब पा लिया और उसको सब पता चल गया। बा अदब बा नसीब, बद अदब बद नसीब, मत बनो, अमल करो, जो ना मांगे सीख वो दर दर मांगे भीख, इसलिए बेहतर है कहने सुनने से ज्यादा अल्लाह सबको अमल करने की तौफीक दे। कोई जादूगरों के दरों पे मत जाओ, उनके चौखटा मत चाटो, तुम्हारे जिंदगियां बर्बाद कर देते, तुम्हारे जिंदगियां, तुम्हारे बच्चे, तुम्हारे बीवियां, तुम्हारे आने वाली नस्लें सब बर्बाद हो जाती, ऐसा भी कि तुम नहुसतें लग जाते, जिंदगी भर नहुसतें मुब्तला होकर खत्म हो जाते। और जादू करने वाले बेवकूफ लोगों एक दूसरे के ऊपर जादू कौन कर रहे हैं, मगर ये तो सोचो, ये नहीं सोचते क्या, उन्होंने जब हटेंगे और पलटाने जाएंगे फिर तुम पे होता ना पलटवार, तुम्हारा बाप कौन सा बहुत बड़ा फिर वो है जो तुम्हारे बंदिशों में लेके बचा लेगा, तुम भी तो फिर मरने वाले बेमौत सड़ सड़ के। फिर ला यरहमुल्लाहु मन ला यरहमुन्नास, अल्लाह भी उस शख्स पर रहम नहीं करता जो लोगों पर रहम ना करे, फिर कौन तुम पे रहम करेगा, कौन बचेगा तुम्हारे। इसलिए चलो अल्लाह कहने सुनने ज्यादा सब अमल करने की तौफीक दे। क्या बोलूं मैं, कोई बात बोलता नहीं, मैं प्रैक्टिकल में दुनिया को बताता, जो भी है सामने देखो, इसको बोलते अल्लाह के कलाम का मौजूदा कलाम इलाही का, कुरान का, जैसा मैं पढ़ना चालू करा कुरान पैसा उसको मार पड़ रही थी, ये है कि अल्लाह ने दीवाले निजाम रहते और अल्लाह ने दिया ये बातें, और ये खून जो रहता ब्लड लाइन बोलते ना, आज भी दुनिया में जो लोग एक दूसरे को परेशान कर रहे, यकीनन उनके बाप दादाओं ने भी दुनिया में दूसरों को परेशान कर रहे थे, और जिनके बाप दादाओं ने यकीनन दुनिया को फैज दिए थे, आज भी उनकी औलाद बैठ के दुनिया में फैज पहुंचा रही। ये निजाम है, ये खून है, ब्लड लाइन है, कुत्ता हमेशा क्या बोलते तो भोगेगा ही, और शेर हमेशा दहाड़ेगा, शेर के दहाड़ने से पूरा जंगल हिल जाता, कुत्ते के भोगने से कुछ भी नहीं होता। तो इसलिए ये सब बातें ध्यान रखो, तुम अगर ऐसे हरकतें कर रहे तो फिर वो जो भी जिस पे भी कर रहा तो ये भी समझो कि उनकी नस्लें खराब है, और उनकी नस्लें गलीज थी, उनके बाप दादा भी गलीज थे, तो उनकी औलादें भी दुनिया में शर फैला रही और एक दूसरे को क्या बोलते तो जहमत दे रही, और वो बाप दादा थे इमाम हसन इमाम हुसैन की आल, वो देखो आले इब्राहिम आते आते चले आई, फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर आले मोहम्मद ही भी कैसे दुनिया के अंदर, आले नबी औलाद रसूल कैसे रखा अल्लाह ने दुनिया के अंदर, कि आज भी उनके दर से फैज पहुंचाता दुनिया को, इनका खून है ना, और जात जाति जात पे दराती जाति घास पे, उन्होंने भी इतनी जिंदगी अल्लाह के राह की सभी अल्लाह मिटा के लोगों की खिदमत खल्क करे, आज उनकी औलादों से भी तो अल्लाह वही काम लेता। जाओ देखो आज भी गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह का क्या मामला है, आज भी क्या है बुजुर्गान दीनों की ताकतें हस्तियां सब, और वही दुनिया को जहमत देने वाले यजीद की मलून की बदबख्त की औलादे आज भी तो वही कर रहे ना, शिमर खोली की भी तो औलादे होंगे ना, जिन्होंने इमाम हसन इमाम इमाम हुसैन को शहीद करे, उनके भी तो औलाद दुनिया में जहमत दे रहे होंगे लोगों को, जैसा उन्होंने जहमत दिए थे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को। तो ये कौन करता, ये जिनकी नस्ल खराब रहती, इसलिए बाज आ जाओ, बाज आ जाओ, वरना तुम लोगों को क्या बोलूं मैं, बोलने को मैं कहने अल्फाज नहीं, जब तुम आजाबों में गिरेंगे पता चलेगा। चलो जाके दूर कहीं जाते टाइम फेंक दो ये पानी, सुबह शाम दो टाइम मुझे मारो, और वो पानी दुआ का बढ़ाते जाओ, पिलाते जाओ, जाओ उल्टे आऊंगे गुलाब होंगे घर को जाने के बाद में, बच्ची कुछ दवा सब निकली धोके कर लो। एक दिनार 100 बार अचल कुर्सी, 100-100 बार चारों खोली उनको पढ़ने लगा और पानी गर्म करके पीते जाओ, वरना आईटी चाले मत करो। दूसरी बार हर नमाज के बाद में 7 बार अचल कुर्सी, 7-7 बार चारों खोल पढ़ के पानी गर्म करके पीते जाओ, समझ गए।